नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सभी ठीक होंगे और आपकी टाइपिंग की तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। बहुत दिनों से मैं ये चाह रहा था कि आपके साथ टाइपिंग का एक वीडियो शेयर करूं। बहुत सारे व्यूअर ये पूछ रहे थे। तो आज ये जो वीडियो है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है। और टाइपिंग का आपका जो शेड्यूल है वो करंट जो कोरोना की पैंडेमिक की सिचुएशन है उसमें मुझे लग रहा है कि ये शायद पोस्टपोन हो जाए। तो ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है। इसमें मैं सबसे पहले आपको 10 मिनट का लाइव डेमो करके दिखाऊंगा, वहाँ पे आपने किस तरह से करना है, और उस डेमो को फिर मैं कन्वर्ट करके जो है पीडीएफ में उसमें कौन सी मेरे से मिस्टेक्स हुई है और आपकी जो है वो कौन सी हमारे से कॉमन मिस्टेक होती है इसमें, उसके बारे में मैं आपसे बात करूँगा और उन मिस्टेक्स को हम जो वो किस तरह से अवॉइड करें। और इसके बाद बहुत सारे व्यूअर पूछ रहे थे कि बुक्स कौन सी है जिससे कि पैराग्राफ आते हैं। इसके बारे में मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बात की थी, लेकिन यहाँ पे मैं आपको उसका एड्रेस भी बता दूंगा जहाँ से आप मंगवा सकते हैं। और सारे के सारे पैराग्राफ जो है वो वहीं से ही आते हैं आपके। और इसके बाद मैं एक ऑनलाइन लिंक आपको प्रोवाइड कराऊंगा जिससे आप अपनी डेली प्रैक्टिस जो है वो कर सकते हैं। तो 2-3 घंटे की आप रेगुलर प्रैक्टिस इसमें कीजिए, तभी आप जो है इसमें सक्सेस हो सकते हैं। तो पहले हम चलते हैं। हमारा ये कीबोर्ड रहता है, आप सबको पता है। और कीबोर्ड में जो इम्पोर्टेंट रो आपकी रहती है वो आपकी होम की होती है, जिसको हम गाइड की कहते हैं। तो ये हमारी होम रो है, ये हमारी होम रो है। तो जो भी आप मैटर टाइप कर रहे हैं, ऊपर नीचे जो भी आपकी स्ट्राइक हो रही है, यहाँ पे आपका हैंड रहेगा राइट हैंड और यहाँ पे लेफ्ट हैंड की मूवमेंट आपकी रहेगी 4 3 2 1। ठीक है, 1 2 3 4। ये 1 है, ये 2 है, ये 3 है, ये 1 है, ये 2 है, ये 3 है, ये 4 है। ठीक है, 1 ये 4 3 2 1। और ये आपकी फर्स्ट रो है, ये होम रो सेकंड, और ये थर्ड रो है। यहीं से आपके हाथ ऊपर नीचे जाएंगे। तो जब भी आप टाइप करें तो आपका राइट हैंड साइड को आपका मैटर होगा, जिस पेज को आप टाइप कर रहे हैं वो राइट साइड हैंड को रहेगा। और इसके बाद जो है वो बीच बीच में आपने कीबोर्ड तो नहीं देखना है, लेकिन आप बीच में स्क्रीन देख सकते हैं। बीच में देखते रहिए कि आपका कहीं हाथ जो है वो होम रो से इधर उधर तो नहीं हो गया है। अगर आपका हाथ होम रो से इधर उधर हो जाएगा तो आपका सारा का सारा मैटर जो आप टाइप कर रहे हैं वो आपसे गलत हो जाएगा। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा पहले आपके अपने हाथ की मूवमेंट दिखाऊंगा 1 मिनट, क्योंकि साथ साथ दोनों चीज़ें टाइप करना मुश्किल है। फिर मैं आपको 10 मिनट का जो है वो डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखाऊंगा। तो हाथ की मूवमेंट हमारी कैसी रहेगी। तो ये हमारा मैटर है, इस मैटर को मैं टाइप करूंगा। तो ये जो पैराग्राफ है वो इसमें आपके बहुत सारे कैपिटल वैल्यू है, बहुत सारे जो है न्यूमेरिकल वैल्यू इसमें आपकी है, इस तरह से आप देख पा रहे हैं। तो अवॉइड गलतियां हम मेनली जो है वो इन चीज़ों में करते हैं। कोमा है, नंबर है, आपके बार बार कैपिटल आ रहे हैं, ब्रैकेट आ रहा है, स्लैश आ रहा है, जैसे यहाँ पे आप स्लैश देख रहे हैं। ठीक है, तो इस तरह की हमारे से गलतियाँ होती हैं। तो इसके ऊपर मैं आपसे चर्चा करूँगा। तो चलते हैं। तो दोस्तों मैं पहले आपको अपने हाथ की मूवमेंट दिखाता हूँ। ये हमारे पास होम रो है। आपका जो हाथ है वो यहीं पे होना चाहिए, होम रो पे। आप जैसे भी ऊपर नीचे जाएंगे तो आपका हाथ जो है वो वापस होम रो पे आना चाहिए। तो दोस्तों वहाँ पे आपके पास इस तरह का कुछ एक एप्लीकेशन रहेगी उनकी। उस एप्लीकेशन में यहाँ पे जैसे एक कॉलम बना होगा, वहाँ पे आपको अपना रोल नंबर एंटर करना है उसी बॉक्स में जो भी पूछा गया होगा आपसे डिटेल। और फिर उसके बाद एंटर करने के बाद जब आप इस पेज पे आएंगे और इस पेज पे जब आप यहाँ पे स्टार्ट करेंगे तो आपका जो काउंट डाउन है 10 मिनट का वो स्टार्ट हो जाएगा और फिर आपकी टाइपिंग जो है वो उस तरह से स्टार्ट हो जाएगी। तो अब हम चलते हैं टाइपिंग पे। और अब 10 मिनट का टाइम मैंने लगा दिया है टाइमर और मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। तो आप इसमें देखते चलिए कि कहाँ पे मैं गलती जो हूँ वो कर रहा हूँ। तो जैसे हम स्टार्ट करेंगे 5 स्टॉक आएंगे आपके, टैब से आप कर सकते हैं।
मैं लैपटॉप की स्क्रीन से कर रहा हूँ तो थोड़ी सी इसमें स्पीड कम आ रही है।
ये बहुत सारी गलतियां इसमें जो है वो कॉमन जो होती है हमारे से, वो इसमें हो रही है। revolves around the चालीस ड्राई रॉक नॉर बटर। ये थोड़ा लैपटॉप की कीबोर्ड की वजह से लेकिन आप गलतियां नहीं कीजिए। days we get a new about ALWAYS the moon body it गलत हो गया है। गलत हो गया है। when full अब इसको मैंने सेव कर लिया है। हमारा टाइम हो चुका है। हाँ, लेकिन मैं आपको इसको बताता हूँ PDF में कन्वर्ट करके कि मैंने कहाँ कहाँ पे क्या क्या गलतियाँ की है। तो दोस्तों अब मैं स्क्रीन पे आ गया हूँ। यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से हम कॉमन मिस्टेक करते हैं। तो जब भी आप पैराग्राफ स्टार्ट करें, आपके 5 स्पेस आएंगे। 5 स्पेस प्रेस करने हैं आपने, या टैब से आप डायरेक्टली कर सकते हैं। तो 5 स्पेस जब आपका आएगा उसके बाद आपने पैराग्राफ स्टार्ट करना है, और शिफ्ट की का ध्यान रखना है
यहाँ पे तो आपका ऑटोमेटिकली शिफ्ट आ जाएगा, लेकिन वहाँ पे आपने शिफ्ट के साथ कैपिटल लेटर आपने प्रेस करना है। तो फर्स्ट गलती मेरी बिनस की हुई, SU कर दिया, शॉर्टन की AA कर दिया। तो शुरू की जो मेरी 2 गलतियाँ ये हो गई, इसमें मैं जो कैंडिडेट होता है वो हड़बड़ा जाता है और अपना कॉन्फिडेंस जो वो लूज़ कर बैठता है और आने वाले उसमें जो है वो फिर वो गलतियां करता है। तो शुरू में 1-2 गलतियां मान लो आपसे हो गई है, 10 मिनट का समय जो है वो काफ़ी मैटर करता है आपका कॉन्फिडेंस कितना है, क्योंकि सबने टाइपिंग सीखी हुई है लेकिन वहाँ पे एग्ज़ाम का प्रेशर आपके ऊपर होता है। तो आपने प्रेशर में नहीं आना है, आपने एक रिदम से, एक नेचुरल तरीके से जो है वो टाइपिंग करनी है। तो शुरू में गलतियां मान लो हो गई है तो उसको आप अवॉइड कीजिए। आपके पास पूरा का पूरा पैराग्राफ पड़ा हुआ है, आप उसमें उन गलतियों को जो है वो कम कर सकते हैं, आपकी स्पीड जो है वो ऑटोमेटिकली आ जाएगी। तो यहाँ पे आपने देखा होगा पैराग्राफ में, डेमो में, कि रेड लाइन आ रही है लेकिन वहाँ पे आपको रेड लाइन नहीं आएगी। तो यहाँ पे मान लो मैंने इसको गलत कर दिया था, लेकिन गलत करने के बाद मैंने स्पेस बार जो है वो प्रेस कर दिया था। जब आप स्पेस बार प्रेस कर देंगे तो आप फिर बैक स्पेस नहीं कर सकते हैं। तो ध्यान, आपका ऑटोमेटिकली पता चल जाता है कि मैंने कहाँ पे गलती की है और आपका ऑटोमेटिकली हाथ स्पेस, बैक स्पेस पे चला जाएगा। तो स्पेस को प्रेस करने से पहले आप करेक्ट कर सकते हैं गलती को, लेकिन स्पेस अगर आपने प्रेस कर दिया तो गलती आपकी नहीं होगी करेक्ट। तो आप क्या कीजिए, आप पैराग्राफ टाइप कीजिए, बीच में जो है, जो आप सॉफ्टवेयर पे कर रहे हैं तो ठीक है, फिर सॉफ्टवेयर के साथ साथ बीच में आप जो है वो वर्ड पे, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे करें और उसको कन्वर्ट करें PDF में, और इस तरह से जैसे मैंने की है इन मिस्टेक्स को जो है वो अंडरलाइन करें और कौन सी आप मिस्टेक बार बार कर रहे हैं उसको आप देखें और उस पर जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा काम करें। ये मैं आपको एडवाइस देता हूँ। फिर आपका जो है वो यहाँ पे कॉमा की मिस्टेक है, जैसे मान लो आपने 2000 लिखा तो बीच में ये कॉमा लगाया हुआ, अगर आप कॉमा नहीं लगाते तो आपका ये गलत हो जाएगा। फिर यहाँ पे देयरफॉर लिख रहा था मैं, लेकिन ये ऑटोमेटिकली ठीक हो गया, ठीक है, लेकिन वहाँ पे गलती आपकी काउंट होगी। साइज पे मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया क्योंकि S और Z जो है वो दोनों, एक जो है वो होम रो में है और Z जो वो फर्स्ट रो में है, तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हो गया। इसके बाद बिनस फिर अगेन मैंने गलत कर दिया, तो बिनस की मैं बार बार गलती कर रहा हूँ। इसके बाद ये न्यूमेरिकल वैल्यू है तो इसमें आपका कॉमा का ध्यान रखना है, ब्रैकेट का आपने ध्यान रखना है, स्लैश का आपने ध्यान रखना है, और कीबोर्ड को आपने जो पूरे के पूरे आपके माइंड में होना चाहिए, कहाँ पे स्लैश है, कहाँ पे आपका क्वेश्चन मार्क है, वहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाते हैं, कहाँ से ब्रैकेट लगेगा, कहाँ से जो है वो डैश लगेगा। तो यहाँ पे फिर बिनस की गलती, आल्सो ALOS कर दिया मैंने, O और S में मैं कंफ्यूज हो गया, पहले मैंने O कर दिया, S होना था जबकि, ठीक है। तो इस तरह की गलतियाँ आपसे होती है। मून में ट्रिपल O कर दिया, ठीक है। इसके बाद आपका जो है ये यहाँ पे नीदर करना था, नीदर की जगह जो है वो मैंने एंटर ENITER कर दिया। वाटर की जगह R मैंने एक्स्ट्रा लगा दिया, वाटर कर दिया। इसके बाद जो है वो यहाँ पे बैन होना था लेकिन मैंने वेयर कर दिया। यहाँ पे अपीयर्स होना था, ये मैंने अपीज कर दिया, AWPEAS कर दिया। और यहाँ पे एंड होना था, यहाँ पे N मैं खा गया बीच में, और यहाँ पे CRECENT, यहाँ पे S आना था लेकिन मैंने यहाँ पे S जो है वो खा लिया। तो ये मेरी गलतियाँ इस तरह से हुई। तो आपने कॉमा की भी आपकी गलती काउंट होगी, फुल स्टॉप की भी गलती काउंट होगी, और बीच में आप यहाँ पे ध्यान रखें, मान लो ये मैंने लिखा तो बीच में ये जो डैश का निशान आ रहा है, इसके बाद आपने स्पेस नहीं लगाना है, ठीक है। कॉमा के बाद आपके 2 स्पेस आते हैं तो वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे आ जाएंगे। कॉमा के बाद 2 स्पेस, उसके बाद फिर आपने जो है वो नेक्स्ट वर्ड टाइप करना है। तो ये कुल मिलाकर जो है वो मेरे से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 मिस्टेक्स हुई, और 11 मिस्टेक में जो 58 स्टॉक जो वो मेरे गलत हुए हैं। तो आपने इस तरह से इसको करना है। अब मैं इसको बताता हूँ कि कैसे हम काउंट करें। तो वहाँ पे जब आप करेंगे तो आपका जो स्टॉक है वो साथ साथ आपको जो है वो शो हो जाएंगे, जो आपका सॉफ्टवेयर होगा। तो जैसे जिस लाइन को आप टाइप करेंगे उसके आगे इस तरह के स्टॉक्स जो है वो आपको वहाँ पे दिखाई देंगे। तो मैंने कुल मिलाकर इसमें जो है वो 1912 स्टॉक थे, लेकिन मेरे पास टाइम बच गया तो मैंने दोबारा से इसको यहाँ तक कर लिया। अब मैं चलता हूँ कि कैसे स्पीड को कैलकुलेट किया जाता है। तो कुल मिलाकर मैंने जो है 1947 स्टॉक लगाए, ग्रॉस स्पीड जो है मेरी। तो इसको 1947 को मैंने भाग किया 5 से, क्योंकि
5 स्टॉक का एक वर्ड काउंट होता है। तो ये मेरा कुल मिलाकर जो है वो 389 वर्ड बने, 389.4 वर्ड बने। इसको मैंने अब अगेन 10 से भाग किया, क्योंकि 10 मिनट का मैंने समय लिया था। तो मेरी स्पीड जो है ग्रॉस स्पीड आई 38.94 वर्ड पर मिनट। और इसके बाद नेट स्पीड जो है आपकी, इसमें से 1947 मैंने स्टॉक लगाए थे, 58 स्टॉक मेरे गलत हुए, उसको मैंने माइनस किया, तो 889 स्टॉक मेरे रह गए, उसको मैंने 5 से डिवाइड किया, तो यहाँ पे 377 वर्ड मेरी स्पीड आई। इसको मैंने 10 से अगेन भाग किया, तो यहाँ पे 37.7 वर्ड पर मिनट जो है वो मेरी नेट स्पीड आ रही है। तो ये काफ़ी अच्छी स्पीड है। आपने देखा होगा मैंने एक रिदम से किया, एक स्मूथली किया, मैं बीच में हेजिटेट नहीं किया, कहीं पे मैंने स्पीड नहीं बढ़ाई, कहीं पे मैंने स्पीड कम नहीं की, एक फ्लो में मैं चलता रहा। और जो भी गलतियां हुई उसको मैंने ज़्यादा उसको कंसीडर नहीं किया, क्योंकि उससे कॉन्फिडेंस जो है वो आपका लूज हो सकता है। तो आज की डेट में अगर आप टाइपिंग कर रहे हैं और आपकी 20-25 की स्पीड भी आ रही है, तो आपके पास बहुत टाइम है, 2-3 महीने का समय है, आप 2-2, 3-3, 4-4 घंटे आप दीजिए, आपकी स्पीड जो है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगी। आप गलतियां जो है वो अवॉइड कीजिए, गलतियां कम से कम करने की कोशिश कीजिए। और 1600-1700 स्टॉक 1600 अगर आप लगाते हैं, करेक्ट लगाते हैं, तो वो उससे आपका क्वालिफाई हो जाएगी। इसके बाद बुक्स के बारे में पूछ रहे थे, तो ये टाइपिंग इंस्ट्रक्टर है, करतार सिंह की बुक है ये आप शिमला लोअर बाज़ार से आर्य समाज मंदिर के साथ एक बुक है, वहाँ पे टाइपिंग के रिबन वगैरह मिलते हैं, बुक्स की शॉप है, तो वहाँ से आपको ये मिल सकती है। अगर वहाँ से आपको नहीं मिलती है तो यहाँ पे एड्रेस दिया हुआ है, सतबीर पब्लिशिंग हाउस पब्लिशिंग कंपनी 775 सेक्टर 43, ये चंडीगढ़ से आप ले सकते हैं। और इस फ़ोन नंबर पे आप बात कर सकते हैं 2600-240। ऑनलाइन लिंक मांग रहे थे कुछ भी और, लेकिन ऑनलाइन ये अवेलेबल नहीं है, मैंने इसको सर्च कर लिया है। तो 2600-240 पे भी आप कॉल करके जो है उनसे बात करके जो है वो पैसे भेज के आप मंगवा सकते हैं। सारे के सारे पैराग्राफ जो वो यहीं से आते हैं। अब हम लिंक पे चलते हैं। ये हमारे पास एक लिंक है, यहाँ पे इस लिंक पे हम चलेंगे, ठीक है। तो ये आप गूगल टाइपिंग मास्टर, यहाँ पे आप गूगल में टाइप करेंगे इसको, तो आपके पास स्पीड टाइपिंग ऑनलाइन इस तरह का आ जाएगा। तो यहाँ पे आप कोई टेस्ट भी ले सकते हैं, अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं, लॉगिन कीजिए, रजिस्टर कीजिए, आपके पूरा यहाँ पे जो है वो टेस्ट आ जाएगा। मान लो आपने कोई टाइपिंग टेस्ट ले लिया, ये प्रैक्टिस के लिए अच्छा है आपके पास, ठीक है। यहाँ पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं अपनी। तो आपने कोई भी ले लिया, तो जैसे मैंने ये ले लिया, लाइव EBER एवरी डे लाइक की, इस तरह से आप जो है वो ले सकते हैं, ठीक है। तो ये देखो रेड हो गया, इसमें मिस्टेक्स आ गई। यहाँ पे आपकी स्पीड काउंट होती जाएगी, पर वर्ड पर मिनट जो है वो आप किस तरह से कर रहे हैं। तो इस तरह से आप जो है वो कर सकते हैं। तो आई होप इससे आपको हेल्प मिली होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। और जो नए जुड़े हैं वो सब्सक्राइब करें चैनल को आने वाले अपडेट्स के लिए। थैंक यू वेरी मच। थैंक्स फॉर वॉचिंग।